हेलो एवरीबॉडी, वेलकम टू डॉक्टर सौरिक्स चैनल। पढ़ने बैठा हूँ अगेन, और कुछ पुराना टिप्स जो हमने कलेक्ट किया था, कुछ किताब से कलेक्ट किया था, कुछ हमारे क्लास का ओपीडी से कलेक्ट किया था, कुछ क्लिनिक से कलेक्ट किया था जिसमें हमारे सीनियर डॉक्टर्स, हमारे कुछ हमारे गुरु, इन लोगों का कुछ प्रेस्क्रिप्शन में कुछ डिजीज़ेस बिल्कुल ठीक होते हुए देखा। तो ऐसे में एक कलेक्शन के बारे में आज मैं आपको बताऊंगा, जो कि कफ को लेके, खांसी। तो दिस एपिसोड, और वी कैन से दैट दिस वीडियो इज़ फॉर बेसिकली द बिगिनर्स। आपको शुरू में एक बार फिर मैं बताना चाहूँगा कि ऑलवेज वी हैव टू प्रेस्क्राइब अकॉर्डिंग टू द कार्डिनल प्रिंसिपल्स ऑफ होम्योपैथी। जिस जगह पे हम लोगों को सिंगल मेडिसिन मिनिमम डोज से देना होगा। इन एक्यूट डिजीज, इन क्रॉनिक डिजीज, डोजेस और रिपीटेशंस के बारे में ऑर्गेन ऑफ मेडिसिन में लिखा है। तो हम लोग को ऑर्गेन ऑफ मेडिसिन का जो वो जो इंस्ट्रक्शंस है उसको फॉलो करना है। कोई भी पेशेंट को कोई भी मेडिसिन अकॉर्डिंग टू द सिम्टम्स एबिलिटी शूट कर सकता है। तो इसलिए जो है कि जो एकदम क्लासिकल होम्योपैथी के अकॉर्डिंगली कोई पर्टिकुलर कुछ 2-4 मेडिसिन में थेराप्यूटिक्स बनाना ये बहुत सही नहीं है। देयर मे बी एनी मेडिसिन फॉर एनी पेशेंट, बट इन एक्यूट केसेस मैं आज का वीडियो इसलिए रख रहा हूँ कि कई बार जो है कि जो न्यू बिगिनर प्रैक्टिशनर्स है, इनके लिए एक हैबिट तैयार करना जरूरी है, या डिफरेंशिएशन ऑफ द मेडिसिन तैयार करना जरूरी है। तो इसमें कफ के बारे में हम लोग कौन कौन सा मेडिसिन बेसिकली इनिशियल लेवल में दिमाग में आ जाता है, और इसके साथ साथ जो है कि हमको जो मैंने क्लिनिकली देखा है कि जो मेरे क्लिनिक में ही सिर्फ नहीं है, मेरे सीनियर्स और टीचर्स के क्लिनिक्स में देखे हैं, तो इसको लेके एक बार मैं आपको कुछ शेयर करता हूँ, ठीक है ना। तो देखते हैं कि कफ के लिए देखो बहुत सारे मेडिसिन्स है, देयर आर नंबर ऑफ मेडिसिन्स, एंड बेसिकली इफ वी थिंक दैट फॉर द पर्टिकुलरली फॉर द एक्यूट डिजीजेस, एक्यूट कफ जिस जगह पे होता है, तो एक्यूट डिजीज में ऑर्गेनन में डॉक्टर हैनीमैन ने क्या बोले हैं, एफोरिज्म नंबर 82 में बोले हैं, एफोरिज्म नंबर 99 में बोले हैं कि मच लेस क्वेश्चंस आर टू बी आस्क्ड। तो कुछ प्रोमिनेंट सिम्टम्स सामने आ जाता है, और एक्यूट डिजीज में आपको एक्साइटिंग कॉज जरूर देखना है, एंड यू हैव टू सी द मोडलिटीज पर्टिकुलरली, एंड एट द सेम टाइम द ऑब्वियसली द सिम्टम इज द मेन थिंग। तो यहाँ पे मैं कुछ आपको कुछ मैं बताता हूँ, कुछ पढ़ के भी सुनाता हूँ, ठीक है। तो चलो पढ़ाई करते हैं। तो एक तो कि कफ के लिए बहुत कॉमनली एक मेडिसिन प्रेस्क्राइब हो जाता है, वो है ब्रायोनिया एल्बा। तब ब्रायोनिया का जो कैरेक्टरिस्टिक्स है वो हम लोग जानते हैं कि जो अगर कफ होता है ब्रायोनिया का, तो देयर विल बी ड्राई कफ, और देयर इज कफ विथ पेन इन द चेस्ट। खांसी के समय में चेस्ट में अगर पेन होता है, और हेड में पेन होता है ड्यूरिंग द टाइम ऑफ कफ, ये ब्रायोनिया का एक इंडिकेशन है। साथ में ब्रायोनिया बहुत थर्स्टी रहेगा, थर्स्ट फॉर लार्ज क्वांटिटीज ऑफ कोल्ड वाटर एट लॉन्ग इंटरवल, ये एलन कीनोट में मेट्रिया मेडिका में लिखा है। और ब्रायोनिया जब आप खांसी में दोगे तब ये चीज़ देखना, एक तो ड्राई कफ होगा, टंग बिल्कुल ड्राई होगा, उसके साथ कॉन्स्टिपेशन, ये ड्राई टाइप का स्टूल रह सकता है, एंड थर्स्ट फॉर लार्ज क्वांटिटीज ऑफ कोल्ड वाटर, ऐसे होगा। तो जनरली एक सीजनल चेंजेस में होता है। और एक बहुत कॉमन इंडिकेशन में बताओ कि ज़्यादातर जैसे एसी के अंदर जो लोग रहते हैं, या बाहर गए, या कोई टैक्सी में लंबा जाते हैं, कभी बाहर चले गए, कभी एसी में सूख गया, फिर पसीना और ठंडा हो गया, ऐसे कंडीशन में जैसे एक्रोनाइट है, सप्रेस स्वेट है, तो ब्रायोनिया भी बहुत अच्छा काम आता है। हमने देखा समर सीजन में आइसक्रीम खाने के बाद अगर कोई गले में दर्द होता है और कफ उसके साथ ड्राई टाइप का कफ होता है, तो उसमें ब्रायोनिया बहुत अच्छा आपको काम आएगा। प्रेफरेबल इज 30 पोटेंसी, मैंने जितना देखा है 30 पोटेंसी। मैं जो भी डिस्कस करूंगा इसको आप अपने हिसाब से समझ लेना, किताब में से वेरीफाई कर लेना है। तो जरूरी नहीं कि व्हाट आई एम टेलिंग इन दिस ये एक दो अल्टीमेटम है,
ये कुछ एक्सपीरियंसेस मैं आपके साथ शेयर कर रहा हूँ, अगर आपको कोई काम आ जाए इस एक्सपीरियंस में तो ये मेरा जो है जो एम जो है ये सफल हो जाएगी। नाउ देयर इज एन एग्रेवेशन इन द वार्म रूम एंड एमुलेशन इन द कोल्ड वेदर चेंज जिस जगह पे होगा, ठीक है, तो इसमें ब्राइनिया लेकिन काम होता है, ऐसे क्लिनिकली हमने देखा है, ठीक है। सो ब्राइनिया इसके साथ साथ अगर सीजनल चेंज जैसे कि ये इस सीजन में जैसे रेनी सीजन के बाद जैसे ऑटम सीजन का आएगा तो इस जगह में और भी मेडिसिन काम आता है। तो इस जगह में वी कैन सी विथ कफ में एलियम सिफा, इपिकैक, हाइसैमस, कैलिबाइक्रोमिकम, इस टाइप का मेडिसिन भी ऐसे कंडीशन में, ऐसे सीजनल कंडीशन में काम आते हुए देखा है। नॉट दैट कि हर कोई ड्रग में सीजनल चेंज के बारे में नहीं लिखा है, लेकिन अकॉर्डिंग टू द सिम्टम हम लोग अगर देखेंगे तो इस समय में ऐसे सिम्टम भी मिल जाता है। ओके, नाउ कफ जो है विथ एक्सपेक्टोरेशन ना विथ नॉसिया टेंडेंसी अगर होता है तो ऑब्वियसली आपको कौन सा याद आएगा, इपिकैक याद आएगा। नॉसिया का टेंडेंसी है और इपिकैक पे जैसे कि हम लोग जानते हैं कि कांस्टेंट एंड कॉन्टिन्यूअस नॉसिया। अब इपिकैक का जो खांसी है तो इपिकैक चाइल्ड ड्रग में पर्टिकुलरली ये चीज़ देखा हुआ है मैंने, एक मेरा बहुत ओल्ड एज प्रैक्टिशनर का मैंने उनका क्लिनिक में देखा, कई बार मैंने इपिकैक देते हुए देखा। तो कैसे देखा, उन्होंने क्या पूछा कि पेशेंट को बच्चा है और काफ़ी कुछ एक्सपेक्टोरेशन है, ऐसे भी इपिकैक का जो वोमिटिंग है उसमें सैलाइवेशंस बहुत ज़्यादा है, तो सैलाइवेशंस कुछ जैसे हम कहते हैं ना कि लार्ड टाइप का कुछ निकलता है, तो इस टाइप का बहुत ज़्यादा लिक्विड कंडीशन क्वांटिटीज। और इपिकैक में जैसे कि एक और इंडिकेशन है, बच्चा का नाक बंद होता है, रात को वो मुंह खोल के सांस लेता है, इसमें इपिकैक, नाक्स भूमिका, सेनेगा, लाइकोपोडियम, ये चारों मेडिसिन जो है ना बहुत अच्छा काम आता है। मैंने देखा है कि खांसी है और खांसी के साथ बहुत ज़्यादा एक्सपेक्टोरेशन है और लेकिन रात को नाक बंद हो जाता है, ऐसे टोटल ये एक कॉम्बिनेशन है। ऐसे सिम्टम्स में इपिकैक 30 पोटेंसी टीडीएस 1 दिन या 2 दिन देने से बहुत अच्छा रिस्पांस मिलता है, ठीक है। चलो आगे बढ़ते हैं कि एक सिम्टम यू नो दैट कफ रात को डिनर करने के बाद फर्स्ट स्लीप के टाइम में, तो ये एरेलिया रेसिमोसा, मैंने खुद ऐसे बहुत सारे पेशेंट में बहुत अच्छा रिजल्ट मिला, एकदम बिल्कुल 100% रिजल्ट मिला। पेशेंट बोलता है कि खांसी होते हैं और रात का टाइम होता है, पर्टिकुलरली जब भी खांसी के बारे में आपको पेशेंट को पूछना है, ऑब्वियसली 2-4 चीज़ तो यू मस्ट आस्क। एक तो है कि कॉजिशन ऑब्वियसली हुआ कैसा है और एक्सपेक्टोरेशन है या नहीं है, एंड मोडालिटीज, टाइम मोडालिटीज जरूर पूछना एंड पोजीशन का मोडालिटीज जरूर पूछना, ठीक है। तो और आगे और भी कुछ पूछ सकते हो, मैं एकदम मिनिमम लेवल में मैंने बताया कि इतना तो ना पूछो, तो खांसी सुनते ही मेडिसिन देना तो नहीं होता, तो ये तो जरूरत है ना। तो रात को डिनर के बाद या फर्स्ट स्लीप के बाद, रात को पहले सो गया फिर खांसी से उठ गया थोड़ा सा, तो घंटे भर का नींद हो गया और उसके बाद खांसी शुरू हुआ, ये एरेलिया रेसिमोसा आपका बहुत अच्छा काम आएगा। सिमिलरली रात को सोने के बाद खांसी होता है, ये तो एकदम पर्टिकुलरली सबको पता है, हाइसैमस। सो हाइसैमस में क्या होता है कि वो सो जाते, जैसे सो गया ना तो उसे खांसी होता है, उठ के बैठ जाने से कम होता है, एलन का कीनोट में लिखा है एकदम, एमुलेशन बाय सिटिंग अप। नाउ इस कंडीशन में हाइसैमस का जो है 2 चीज और देख लेना होगा कि हाइसैमस बेसिकली ड्राई कफ है, तो ड्राई कफ है, उसमें एक्सपेक्टोरेशन कम है, और हाइसैमस जो है कि इसमें थर्स्ट भी कम होता है। तो कफ का जो है कि इस टाइप का अगर सिम्टम मिले कि ड्राई कफ है, अब ड्राई कफ में आप ब्राइनिया सोचो, स्पॉन्जिया सोचो, हाइसैमस सोचो, मैं फ्रंट लाइन का कुछ मेडिसिन लेके डिस्कस करूंगा, ठीक है। आपका मेडिका का नॉलेज जितना ज़्यादा होगा उतना आप अच्छा प्रेस्क्राइब कर पाओगे।
ठीक है ना। लेकिन इस जगह में अगर हाइपोथैलेमस है तो ब्राइन, ये आप देखो ब्राइन ये थर्स्टी होगा, हाइपोथैलेमस थर्स्टलेस है। एग्रीवेशन एट द नाइट होगा, आफ्टर लाइंग डाउन होगा तो हाइपोथैलेमस, उठ के बैठने से बंद हो जाएगा तो हाइपोथैलेमस है, ठीक है। सिमिलरली रात को अगर लेट जाता है और खांसी होता है तो उस जगह में एज सुन एज द हेड टचेस द पिलो, ये ड्रोसेरा में लिखा है। ड्रोसेरा का एक खास बात है कि ड्रोसेरा 30 पोटेंसी में हमने देखे बहुत अच्छा रिजल्ट मिला है। और ड्रोसेरा एक बार देने के बाद एक डोज इज 1 डोज इज सफिशिएंट, उसके बाद दोबारा ड्रोसेरा का कोई 2 डोज देने की जरूरत नहीं होता। अगर दोगे तो फिर वो केस लिंगरिंग होने का चांसेस है। सो ड्रोसेरा शुड बी गिवन जस्ट इन 1 टाइम, ठीक है, दैट्स ओके, ठीक है। तो ड्रोसेरा जो है ये नाइट काफ है, बच्चों में जो है कि ये नाइट काफ में ये बहुत अच्छा काम करता है, ठीक है। अच्छा, नाउ कफ जो है कि ऐसे कंडीशन में जैसे कि मैं बोला कि ड्राई कफ है, ठीक है, तो ड्राई कफ में एक और मेडिसिन का नाम आता है, वो है एंटीमटट। तो और बच्चों का खांसी में जैसे कि अभी बोले इपिकैक, बच्चों का खांसी में बहुत अच्छा काम आएगा। तो इस तरीके से एंटीमटट भी जो है ना बच्चों का खांसी में काम आएगा। हालांकि हर किसी का खांसी में काम आएगा। एंटीमटट का सिम्टम ये है कि एक्सपेक्टोरेशन होता नहीं है, लेकिन बहुत गरगर पूरा ऐसे लगता है कि पूरा चेस्ट के अंदर पूरा म्यूकस जमा हुआ है लेकिन निकल नहीं रहा। तो ये जो है एंटीमटट का पर्टिकुलर सिम्टम है। और एंटीमटट जो है कि मतलब वी कैन से दैट एक इम्पॉर्टेंट चीज़ एंटीमटट के बारे में बता दूं कि एंटीमटट 6 पोटेंसी है। एक गैस्पिंग रेस्पिरेशन में मैंने बहुत अच्छे से काम होते हुए देखा, ऐसे वो सांस ले रहा था और अंदर से जो है ना पूरा ऐसा लग रहा था कुछ निकलेगा लेकिन कुछ निकल नहीं रहा। एंटीमटट 6 पोटेंसी रिपीट किया गया था, मतलब 10-15 मिनट इंटरवल में रिपीट किया गया था। ये बहुत बढ़िया काम हो गया। तो तुरंत धीरे धीरे उनका रेस्पिरेशन में ठीक ठाक आ गया, उनका आराम लग गया, ऐसा हो गया, ठीक है ना। सो दिस इज वन ऑफ द वेरी इंपॉर्टेंट मेडिसिन एंटीमटट। ओके, नाउ फिर एक्सपेक्टोरेशन नहीं है तो ड्राई कफ में एक और मेडिसिन है जो कि स्पॉन्जिया का जैसे आप एलन का कीनोट में देखोगे कि सी सॉ ऐसे जैसे लकड़ी चिढ़ते हुए जो है ना जो वो साउंड होता है, तो जैसे वो उसका रेस्पिरेशन के जो साउंड है ये पूरा उस टाइप का है। अब चेस्ट में स्टेथो लगा के देखना तो इस टाइप का स्पॉन्जिया का ऐसे सिम्टम आएगा। और स्पॉन्जिया का एक और वेरी इंपॉर्टेंट सिम्टम है जो कि इनवॉलेंटरी यूरिनेशन ड्यूरिंग कफ। इनवॉलेंटरी यूरिनेशन ड्यूरिंग कफ जो है ये फीमेल्स में बहुत कॉमन है ड्यू टू द फिजियोलॉजी ऑफ द फीमेल बॉडी। बट इनवॉलेंटरी यूरिनेशन ड्यूरिंग कफ ये इसमें हम लोग 2 मेडिसिन बहुत फ्रंटलाइन में सोच सकते हैं, एक तो स्पॉन्जिया और एक है कॉस्टिकम। ठीक है, तो स्पॉन्जिया जो है कि स्पॉन्जिया का साउंड सुनते ही आपको पता लग जाएगा कि हाँ ये स्पॉन्जिया है ना, सो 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 साउंड है। और स्पॉन्जिया जो है कि इसमें ड्राई कफ भी होता है। तो कॉस्टिकम तो जैसे कॉस्टिकम जो है देखो, कॉस्टिकम में क्या ना हर जगह में एक लैक ऑफ द फंक्शन ऑफ द नर्व्स, ठीक है, पैरालाइटिक टेंडेंसीज जो है। तो कॉस्टिकम में एक पर्टिकुलर सिम्टम मैं बताऊं कि मस्ट स्वालो द स्पूटम। कॉस्टिकम में खांसी में स्पूटम अंदर आएगा लेकिन पता नहीं क्यों पेशेंट उसको फिर से वापस गटक लेता है ना। सो कॉस्टिकम में एक ये सिम्टम आपके एक कॉस्टिकम प्रिस्क्राइब करने के लिए हेल्पफुल होगा। और कॉस्टिकम पानी पियो चाहे स्पूटम वो फिर खा जाता है ना, तो इससे उसको आराम मिल जाता है। बहुत ज़्यादा तेज खांसी हो रहा है और उसके बाद जो है ना जैसे पानी पिया और उसका आराम है। सो मोडालिटीज डिफरेंट टाइप्स ऑफ मोडालिटीज मैं बता रहा था शुरू में। तो दिस इज ऑल्सो वेरी इंपॉर्टेंट एंड पर्टिकुलरली द प्रिस्क्रिप्शन ऑफ कॉस्टिकम। ठीक है, मैं ड्रग्स को जो है ना जो एकदम पर्टिकुलर कुछ पॉइंट्स है इसको कवर करते हुए जा रहा हूँ। आपको कोई भी पेशेंट में कोई भी मेडिसिन आ सकता है, जरूरी नहीं है कि जितना मैंने बोला सिर्फ इतना ही देखो, बट these are the very commonest symptom and these are the very commonest indication where you can prescribe this medicine. Okay, now फिर और कुछ मेडिसिन में आते हैं
जैसे कि चेलिडोनिया इस जगह में वी सी दैट कफ एम्यूलेटेड बाय वार्म ड्रिंक। ठीक है, पास्ट हिस्ट्री में या तो साथ में अगर लीवर अफेक्शन है तो चेलिडोनियम को बहुत अच्छा आप याद कर सकते हो। एंड गर्म पानी लेने से कफ कम हो जाता है, ये चेलिडोनियम में ये काम होते हुए हमने क्लिनिकली देखा है। ओके, नाउ कुछ और मेडिसिन के बारे में मैं बताऊं, जैसे कि कफ एग्रेवेटेड इन द मॉर्निंग। कफ एग्रेवेटेड इन द मॉर्निंग में बहुत मेडिसिन है, जिसमें एक मेडिसिन शायद आप सोचोगे कि नहीं सोचोगे, दैट इज है स्क्विला। स्क्विला इज अ वेरी इंपॉर्टेंट मेडिसिन फॉर कफ एंड इट इज अ कफ एग्रेवेटेड इन द मॉर्निंग। ठीक है, और मॉर्निंग एग्रेवेशन में जैसे कि हिपर सल्फर है, ब्रायनिया है, स्क्विला, कॉकस कैक्टाई, इस टाइप का जो है कि एग्रेवेशन इन द मॉर्निंग ये सोच सकते हो। एंड एग्रेवेशन कफ एग्रेवेशन एट द नाइट पे पहले ही बता चुका, जैसे कि हाइसाइमस हो गया, ड्रोसेरा है, देयर आर मेनी अदर मेडिसिन विच आर एग्रेवेशन एट नाइट। आगे बढ़ते थोड़ा बहुत जैसे कि एक्सपेक्टोरेशन के बारे में। बाय द वे, कफ ओनली एट द डे टाइम नॉट एट नाइट। इसमें जो मेडिसिन है, एक तो है कि यूफ्रेसिया, एक है फेरामेट और एक है मैंगेनम एसेटिकम। ठीक है, दिस इज ऑल्सो अ वेरी इंपॉर्टेंट पॉइंट, क्योंकि ज्यादातर जो है ना खांसी रात को ही ज्यादा बढ़ता है और रात को होता ही नहीं है, सिर्फ दिन में होता है। तो ये 3 मेडिसिन आप लोग याद कर सकते हो। ठीक है, ओके, नेक्स्ट कमिंग टू द नेक्स्ट पॉइंट। अब जो है कि एक्सपेक्टोरेशन के बारे में, जैसे कि हम बताए थे कि ड्राई कफ नो एक्सपेक्टोरेशन में जैसे ब्रायनिया, हाइसाइमस, स्पॉन्जिया, एकोनाइट भी सोच सकते हो। ऑब्वियसली एकोनाइट में भी इस टाइप का ड्राई कफ में भी होता है। अच्छा, जहाँ पे एक्सपेक्टोरेशन है, जो थिक एक्सपेक्टोरेशन, थिक स्ट्रिंजी एक्सपेक्टोरेशन, इस जगह में जो है ना एकदम चिपचिपा, और जैसे कि म्यूकस अगर निकल जाए तो खींचने से लंबा हो जाए, तो ऑब्वियसली द मेडिसिन इज कैलीबाइक्रोमिकम एंड देयर इज अ वेरी टफ एंड रोपी एक्सपेक्टोरेशन, वेरी स्ट्रिंजी गम लाइक है। और इसके साथ साथ जो है कि एक और मेडिसिन आप सोच सकते हो, दैट इज कॉकस कैक्टाई। दिस मेडिसिन इज ऑल्सो having a ropey type of expectoration and this medicine is having a aggravation in the morning. Okay, और इसके साथ एक्सपेक्टोरेशन में ऐसे टफ टाइप का एक्सपेक्टोरेशन, तो इसमें एक मेडिसिन है हाइड्रस्टिस, जहाँ पे ओवरऑल अगर जनरलाइजेशन करें तो एक टफ एक्सपेक्टोरेशन, टफ डिस्चार्जेस, the hydrostasis is also a very good medicine. Particularly we use it in leukorrhea, where there is a thick type of leukorrhea. So hydrostasis का एक कॉमन कैरेक्टरिस्टिक है कि जो भी डिस्चार्ज है बाय, मतलब माइंड में आगे तो बताया कि ये एक टफ टाइप का डिस्चार्जेस है। अच्छा, इसमें एक चीज और है कि एग्रेवेशन इन द वार्मथ। नाउ रिगार्डिंग दिस एग्रेवेशन एंड एम्यूलेशन, इसमें एग्रेवेशन जब वार्मथ में एग्रेवेशन है, ब्रायनिया एंड फॉस्फोरस, ये वार्मथ में एग्रेवेशन है। एंड एग्रेवेशन इन कोल्ड एयर, दैट इज रूमेक्स, हिपरसल्फ, मेंथा पिपेराटा आ वेरी गुड मेडिसिन, जहाँ पे ना बाय इनहेलेशन कफ जो है कि बढ़ जाता है, सांस लेने से ही उसको खांसी आ रहा है, तो दैट इज मेंथा पिपेराटा। इट इज अ वेरी नाइस मेडिसिन। और कई बार ऐसा हुआ है, हमने देखा कि कंट्रोल नहीं हो रहा था कफ, तो 2 मेडिसिन को अप्लाई करने से काफी राहत मिल गया। आई कैन नॉट टेल दैट इट्स कंप्लीटली क्योरिंग द केस, इट इज जस्ट इन द acute disease, so you can manage very nicely by applying this type of medicine. So Ocimum sanctum, जो तुलसी होता है, एंड मेंथा पिपेराटा, मैंने कुछ क्लिनिक में दोनों साथ में देते हुए देखा, विच इज नॉट एग्जैक्टली द एप्लीकेशन ऑफ द लॉ ऑफ सिंप्लेक्स ऑफ होम्योपैथी। ये सही नहीं है, एक समय में एक ही मेडिसिन देना चाहिए। तो इसमें 2 मेडिसिन, मेंथा पिपेराटा एंड ऑसिमम सैंक्टम, ये 2 मेडिसिन हमने देखा है इन अ रिपीटेड डोज,
जहाँ पे कंट्रोलेबल नहीं हो रहा था उसमें, लेकिन कुछ ना कुछ उसको जो कंडीशन को थोड़ा सा रिलीफ दिया गया पेशेंट को। फिर भी मैं कहूँगा कि कोई भी कंडीशन हो, सिम्टोमेटोलॉजी इज द मेन थिंग। आपको अगर वो जो सिम्टम पेशेंट दे रहा है उस सिम्टम के अकॉर्डिंगली अगर आपको मेडिसिन मिल गया तो इट डजेंट मैटर कि इस समय में ये मेडिसिन काम करेगा, उस समय में वो मेडिसिन को कुछ नहीं हो रहा है तो ये मेडिसिन, ऐसा कुछ नहीं है। आपका जो भी सिम्टम है पेशेंट का, उस सिम्टम के अकॉर्डिंगली जो कैरेक्टरिस्टिक्स विच इज मैचिंग विद द मेट्रिया मेडिका, तो दैट मेडिसिन विल मिराकुलसली वर्क इन दैट प्लेस। ओके, ठीक है। अब थोड़ा सा और आगे बढ़ते हैं, जिस जगह में एक बहुत इंपॉर्टेंट मेडिसिन हम लोग देते हैं जो कि टिकलिंग सेंसेशन इन द थ्रोट, दैट इज रूमेक्स। ऑल टाइम ऐसे लगेगा कि तो परेशान है, तो कोई मतलब पेशेंट आके बोलता है कि मैं ना सुबह से शाम में मैं कुछ लॉजेंस खरीद खरीद के खा रहा हूँ, क्यों नहीं न लगता है कि कुछ एकदम कैसे इरिटेशन इन द थ्रोट, इस जगह पे इरिटेशन लग रहा है। तो वहाँ पे जो है ना र्यूमेक्स 30 ये रिपीटेड डोज में देखा है बोले कि हर 1 घंटे में आप ले लिया करो, जैसे कम हो जाए तो छोड़ देना है, बिकॉज एमुलेशन स्टार्ट हो गया तो आगे रिपीटेशन करने की जरूरत नहीं है, अकॉर्डिंग टू एफोरिज्म नंबर 245। एक्यूट डिजीज में जरूर कुछ रिपीटेशन मांगता है। तो र्यूमेक्स इज द मेडिसिन, ये इस जगह पे बहुत अच्छा काम होता है। ओके, अनदर मेडिसिन इज जैसे सेंसिटिव टू एयर, आई ऑलरेडी हैव जस्ट नाउ टोल्ड दैट हिपरसल्फरिस। हिपरसल्फ में एक बात है कि हिपरसल्फरिस के बारे में मेरा एक टीचर कहते थे कि जैसे कफ एंड कोल्ड का सवाल है तो हिपरसल्फ अगर आपको देना है तो सिम्टम्स को थोड़ा सा कंफर्म करके देना, क्योंकि हिपरसल्फ में अगर एग्रीवेशन होता है या बाय चांस मेडिसिन का सिलेक्शन सही नहीं होता तो दैट इज समटाइम्स इट कॉज सम हैजर्ड्स इन द वाइटलिटी ऑफ द पेशेंट, पर्टिकुलरली इन दिस रेस्पिरेटरी अफेक्शंस। तो हिपरसल्फ आपके एक बहुत अच्छा मेडिसिन है जिसमें कोल्ड का सेंसिटिविटी बहुत मार्क्ड होता है, हल्का सा हवा भी उसको बहुत ठंड लगता है, इस टाइप का। वैसे आर्सेनिकम एल्बम में एक ऐसा सिम्टम है जहाँ पे कोल्ड में, स्लाइट कोल्ड में बहुत ज़्यादा उसको लेकिन एक कप कप ही होने जाता है। ये ऐसे पेशेंट मैंने खुद अपने आंखों के सामने देखा है, एंड ये एकदम बिल्कुल प्रोस्टेशन एंड थोड़ा सा हल्का सा पानी भी जैसे उसका मुंह में दिया था तो वो बहुत कांपने लगा। द पेशेंट वाज सफरिंग फ्रॉम अ टिपिकल वायरल फीवर एंड आफ्टर दैट गिविंग आर्सेनिक एल्बम ये बहुत जल्दी वो ठीक हो गए थे। Now coming to the next medicine, that is one medicine is there, that is Ailanthus, जहाँ पे कफ ठीक नहीं हो रहा है और कंटिन्यूअस जो है ना होता रहता है, एंड इफ यू सी देयर इज अ एसोसिएटेड विथ फॉलिकुलर टॉन्सिलाइटिस, वहाँ पे आप एलांथस देना, ठीक है। एलांथस दिस 200 potency, this will work marvelously. You can go to the Metria Medica particularly for many other symptoms of Ailanthus. वैसे ही एक और बताओ कि खांसी है या रेस्पिरेटरी थोड़ा प्रॉब्लम है, हल्का फेरिंजाइटिस है, और एक सॉफ्ट पैलेट में एक ईचिंग होता है, पेशेंट ऐसा करता रहता है कई बार। So in this condition the medicine is Vethia, and इधर भी 200 potency अप्लाई करके हमने बहुत अच्छे से काम होते हुए देखा है। another good medicine is Mercurius cynatus। तो मार्क साइनाटस जो है कि डिप्थेरिया का एकदम बिल्कुल बिगिनिंग में है, ये बहुत अच्छा मेडिसिन है, इसको याद किया जाता है इन दिस कंडीशंस, एंड दिस इज अ मार्वेलस मेडिसिन ऑन द क्रॉनिक कफ एंड लॉन्ग कंटिन्यूड कफ, and obviously the symptom must correspond where the basic conditions of mercurius will be there, and we can go for another medicine, that is cough during dentition, that is chamomilla, and cough after measles, that is स्टिक्टापल, another good medicine। ऐसे लगे मतलब एक जकड़न सा एक अंदर जैसे टफ कुछ अंदर अटका हुआ है, सो ऐसे कंडीशन में स्टिक्टा इज अ वेरी गुड मेडिसिन। ओके, जैसे हम हिपरसल्फ के बारे में कह रहे थे
तो उसमें जो है कि हिपर सल्फ इन द एडवांस्ड कंडीशंस ऑफ कफ, जैसे कि एकोनाइट स्पॉन्जिया हिपर सल्फ, एक के बाद एक के बाद एक इस ट्रायो को एलन की नोट हम लोग कुछ मेट्रिया मेडिकल्स में देखते हैं। और हिपर जैसे मेडिसिन जो है कि इट इज़ अ वेरी गुड मेडिसिन इन वेयर देयर इज अ पस फॉर्मेशन and it reduces the activity of this bacteria and the dead neutrophils को कंट्रोल करने, मतलब जो एडवांस कंडीशन है इसमें जैसे ही हिपरसल्फ यूज होता है, ऐसे ही काली सल्फ अनदर मेडिसिन जिसमें यूलोइस एक्सपेक्टोरेशन जो है ये यूज होता है। ठीक है, सिमिलरली काली ग्रुप का जैसे काली म्यूर, नाउ काली ग्रुप इन दिस रेस्पिरेटरी कंडीशंस, काली म्यूर इट इज अ वेरी गुड मेडिसिन इन द सेकेंड स्टेज ऑफ इन्फ्लेमेशन, मतलब जहाँ पे खांसी था, बुखार था, शुरू में था एकदम सडन एंड वायलेंट था, तो एकोनाइट जनरली हम लोग याद करते हैं। फिर धीरे धीरे डेवलप हुआ है ना, तो कोई ऐसा कुछ कोल्ड एंड हॉट का कुछ हिस्ट्री रहा, ब्रानिया और इस टाइप का मेडिसिन हम सोचते हैं। आफ्टर द फीवर इज ओवर, उसके बाद जो है कि खांसी नहीं गया, बोले कि बुखार तो ठीक हो गया, मैं पहले से काफ़ी बेटर फील कर रहा हूँ और सब ठीक ठाक है, बस खांसी है डॉक्टर साहब, खांसी। तो इस जगह में सेकेंड स्टेज ऑफ इन्फ्लेमेशन में ऑब्वियसली काली म्यूर इज वन ऑफ द बेस्ट मेडिसिन विच इज यूज्ड हियर, एंड देयर इज अ व्हाइट इज एक्सपेक्टोरेशन इज विथ कंटिन्यूअस कफ। उस जगह में जैसे कि कान इफेक्टेड हो जाता है, साइनोसाइटिस का प्रॉब्लम होता है, तो इस जगह में साइनोसाइटिस में काली आयोड इज वन ऑफ द बेस्ट मेडिसिन। जहाँ पे फोरहेड में सीवियर पेन होता है, काली आयोडेटम इज द बेस्ट, कैलियम आयोडेटम। काली म्यूर इस टाइप का व्हाइट इज एक्सपेक्टोरेशन इन द सेकेंड स्टेज ऑफ इन्फ्लेमेशन में बहुत अच्छा काम होता है। जन हमने पोटेंसी 30 भी यूज किया है, 6x भी यूज किया है, तो बायोकेमिक में यूज किया है। ओके, नाउ जैसे कि अभी एलेंथस के बारे में बोला, एक जस्ट ऊपर से मैं बता रहा हूँ, यू नो द सिम्टम्स आर देयर। तो लॉन्ग कंटिन्यूड या परसिस्टिंग कफ जो है ऐसे जगह में एक बार फॉस्फोरस का सोचना, फॉस्फोरस का सिम्टम आएगा तो ही फॉस्फोरस देना, लेकिन जहाँ पे कफ बहुत लंबा चल रहा है, ठीक नहीं हो रहा है, कैसे ठीक होगा पता नहीं चल रहा, ऑब्वियसली यू हैव टू गो फॉर द एक्सेसरी सर्कमस्टेंसेस, ऑल द फैक्टर्स व्हिच आर कंटिन्यूइंग दिस कफ। तो ये सारे चीज़ को पेशेंट को आपको रेस्ट्रिक्शन करना पड़ेगा, उसको ठंडा गर्मी से ठीक ठाक मेंटेन होके चलना पड़ेगा, ठंडा पानी वगैरह, कोल्ड ड्रिंक्स और फ्रिज का पानी वगैरह अवॉइड करना पड़ेगा, ये सब चलो ठीक है, ये तो एक्सेसरी सर्कमस्टेंस में आएगा। लेकिन फॉस्फोरस को एक बार सोचना जरूर, पर्टिकुलरली यू नो दैट द टाइप ऑफ सिम्टम्स इन फॉस्फोरस है ना, कोल्ड फूड का क्रेविंग होगा, ऐसा है, सो देयर वी आर गेटिंग दिस ऑल द सिम्टम्स। ओके, नाउ सीना बच्चों में अभी जैसे इपिकैक, एंटीमटट हमने नाम लिया, विच आर वेरी इफेक्टिव, कैमोमिला ड्यूरिंग डेंटिशन, एंड वी नो दैट वर्म इन्फेस्टेशन में सीना आता है काम। नाउ दिस मेडिसिन सीना में कफ ऑफ बेबी विथ लॉन्ग कंटिन्यूड पैरोक्सिज्म, लंबा होता रहता है, और जैसे ये पैरोक्सिज्म खत्म होने जाता है उस समय में कफ का फ्रीक्वेंसी बढ़ता जाता है। ये जो एंड के टाइम में ना इसे फ्रीक्वेंसी बढ़ जाता है ना। तो मेरा किसी टीचर ने कहा था कि अगर ऐसा देखिएगा और बच्चों में, ऑब्वियसली इफ यू गेट अ हिस्ट्री ऑफ वर्म इन्फेस्टेशन देयर, ये तो आज है ही है, एंड अदर देन दैट कि ऐसे कुछ कफ का कैरेक्टरिस्टिक में आप सीना सोच सकते हो, तो यू कैन गिव दैट। अच्छा, इसके साथ जैसे कि कफ विथ अ टाइप ऑफ स्पैज्मोटिक कफ, तो देयर आर मेनी मेडिसिन, इसमें क्यूप्रा मेटालिकम जरूर सोचना, क्यूप्रा मेटालिकम, इट इज अ वेरी गुड मेडिसिन वेयर कफ विथ मस्कुलर स्पैज्म थ्रू आउट द बॉडी। You know that Cupra metallicum is very good medicine for epileptic fit and the convulsions. Okay. Next, some medicines are there which we use
sometimes many homeopaths use in a mother tincture form, जिसमें हम लोग नाम ले सकते हैं. ऑल्दो मदर टिंचर के बारे में मेरा तो ये कहना है कि आफ्टर द डिस्कवरी ऑफ डायनामाइजेशन, हैनीमैन ने बोला कि वाइटल फोर्स को अगर कोई अफेक्ट कर सकता है तो कोई डायनेमिक फोर्स होगा. बिकॉज अकॉर्डिंग टू एफोरिज्म नंबर 16, मैं ऑर्गेनन का आदमी हूँ तो मुझे तो ऑर्गेनन का तो फॉलो करना ही है. एंड अकॉर्डिंग टू एफोरिज्म नंबर 16 में जाओगे तो आप उधर आप देखोगे कि वाइटल फोर्स डायनामिक है, और अकॉर्डिंग टू 11 डिजीज भी डायनेमिक पावर है. तो 16 में लिखा है कि अगर ऐसा है तो एक डायनामिक पावर ही इस वाइटल फोर्स का डिरेंजमेंट से नॉर्मल जगह ला सकता है. सो दैट इज आवर मेडिसिन शुड ऑल्सो बी डायनामिक. तो डायनेमिक मेडिसिन जहाँ पे होम्योपैथिक मेडिसिन यूज होगा, तो देयर इज नो क्वेश्चन ऑफ यूजिंग क्रूड फॉर्म ऑफ मेडिसिन. Still, if you see in Ayurveda, or if you see in other systems, sometimes it is used not curatively but for managing the condition very clearly. जैसे हम लोग देसी बहुत सारे चीज़ यूज़ करते हैं, मुंह में लौंग रखते हैं तो फिर उसमें भी कुछ अदरक है ना, तो वो कहाँ पोटेंटाइज होता है, वो ऐसे ही होता है. इट गिव्स द रिलीफ. ओके, इन द एक्यूट केसेस बेसिकली, क्रॉनिक केस में देखो कि विदाउट एनी पोटेंटाइज मेडिसिन के बिना कोई मतलब ही नहीं है क्रॉनिक केस को ट्रीटमेंट करने का. यू हैव टू गो फॉर द टोटलिटी ऑफ सिम्टम एंड प्रेस्क्राइब अ मिनिमम डोज कंप्लीटली कार्डिनल प्रिंसिपल्स, और एक्यूट में भी कार्डिनल प्रिंसिपल्स को फॉलो करते हुए प्रेस्क्रिप्शन करना है. मैं आई रिपीट कि मैं आज ये जो चीज़ आप लोगों को बताया, इट इज जस्ट टू मेक योर रिमेम्बरेंस न्यू प्रैक्टिशनर के लिए कि ऐसे कंडीशन में इस मेडिसिन को ये इंडिकेट करता है कुछ ऐसा कंडीशन जो आपको हेल्प होगा शुरू का प्रैक्टिस के लिए, है ना. तो इसमें ऑसिमम सैंक्टम एक ऐसा मेडिसिन है जिस मेडिसिन को आप अप्लाई करने से बेसिकली वी यूज 30 पोटेंसी. ओके, नाउ समटाइम्स द मदर टिंचर इज ऑल्सो वेरी इफेक्टिव. एंड जहाँ पे मतलब ऑसिमम सैंक्टम खांसी कंटिन्यू होता जा रहा है, आपको पता है ये वायरल फीवर या वायरल फीवर के साथ कुछ खांसी हो रहा है, नो जस्ट व्हाइटिस और नॉर्मल एक्सपेक्टोरेशन है. जैसे तुलसी नॉर्मली एक एज अ इम्यूनिटी बूस्टर के हिसाब से तुलसी बहुत अच्छा काम करता है. तो ऐसे कंडीशन में यू कैन यूज ऑसिमम सैंक्टम, ऐसे सपोर्टिव यूज कर सकते हो, है ना. एंड जस्टिसिया, नाउ दिस इज अ ग्रेट रेमेडी. बेसिकली बहुत कॉमनली जस्टिसिया जहाँ पे टफ म्यूकस है एंड ऐसे लगता है कि जैसे बोलते हैं ना कब बैठ गया चेस्ट में अंदर सीने में कब बैठा है उसको निकालना है या वो निकल नहीं रहा, ऐसे कुछ भारी सा लगता है, कभी गले में कुछ टफ ऐसा कुछ चिपचिपा लगता है ना. तो इस टाइप का कंडीशन में जस्टिसिया एडाटोरा ये 30 पोटेंसी, मैंने तो 30 पोटेंसी काफ़ी यूज़ किया है जनरली. बहुत जगह में ये कई बार जो है कि मदर टिंचर भी हमने यूज़ करके देखा है. इट ऑल्सो वर्क्स गुड, जहाँ पे 20 ड्रॉप्स TDS दिया जाता है. नाउ आई से दैट दिस इज नॉट अ potentized medicine, so we cannot say that it is a completely homeopathic use. It is a manageable use, लेकिन इसमें अच्छा काम होता है. तो इस जगह पे जो है कि another medicine is also very good for using, that is the Cassia Sophera. Cassia Sophera और कई बार जो है कि कैसिया सोपेरा और जस्टिसिया ये साइमल्टेनियसली यूज होता है. ऑल्सो अगेन आई टेल यू दिस इज नॉट अ प्रॉपर होम्योपैथिक यूज, ये मैनेज करने के लिए यूज कर सकते हो आप. तो कैसिया सोपेरा जहाँ पे आपको कंफ्यूजन हो जाता है, बहुत ग्रेट कंफ्यूजन हो जाता है, तो वहाँ पे जो है कि ऐसे आप मतलब जस्ट टू मैनेज द कंडीशन. बाकी जो है कि गो फॉर द टोटलिटी ऑफ सिम्टम और व्हाट एवर द प्रोमिनेंट सिम्टम कैरेक्टरिस्टिक एंड प्रिस्क्राइब अकॉर्डिंग टू दैट. अच्छा, कुछ जगह में जैसे कि एक मेडिसिन है जो कि फेरामफॉस 6X, ठीक है. तो इट हेल्प्स टू क्लियर द म्यूकस फ्रॉम द लंग्स. ये शायद बहुत लोगों को मालूम नहीं है या नॉट सो मच, ये चर्चित नहीं है ज़्यादा कि फेरामफॉस जो है कि म्यूकस बहुत दिन से या लंग में थोड़ा सा भारी होकर बैठा है, पेशेंट को चलने फिरने में दिक्कत होता है. एजेड पेशेंट है तो उनको जो है ना इतना ज़्यादा इलास्टिसिटी भी लंग्स में नहीं है, तो वहाँ पे जो है ना फेरामफॉस बहुत अच्छा काम करता है. फेरामफॉस 6X, इट शुड बी यूज्ड एज अ बायोकेमिक मेडिसिन एंड इट शुड बी यूज्ड फॉर अ लॉन्ग
थोड़ा कंटिन्यूअसली इसको यूज करना पड़ेगा, राइट। सो देयर आर दिस आर द मोर और लेस। एक तो इसका देखो कफ का जो एपिसोड है, अभी घंटा 2-3 घंटा और भी और बहुत सारे मेडिसिन, बहुत सारे एक्सपीरियंसेस हम शेयर कर सकते हैं। मैं इन जनरल जो इस वीडियो में जो मैंने बताया, तो इसको आप चाहे तो इकट्ठा कर सकते हो। वैसे बहुत सारे थेराप्यूटिक्स का बुक में आपको मिलेगा। मैं इन जनरल इसलिए बता कि इस लेक्चर को जैसे आप ऐसे सुनोगे ना तो आपको याद रह जाएगा। बाकी अगर मैं डिवाइड करता, जैसे कि कफ नॉट टूथ, वो तो रेपर्टरी में है ना। तो जो इनका एक्सपेक्टेशन कम है, जो दिन में एग्रेवेशन है, जो नाइट में एग्रेवेशन है, ऐसे आपको तो रेपर्टरी में मिल जाएगा। मैं जैसे हमको मिलता गया, जो डिफरेंट क्लिनिक्स में जो मिलता गया, उसको मैं एक जगह में जैसे माइंड में आया वैसे मैंने नोट करके रखा था, इसको मैंने शेयर किया। तो आई कैन लास्टली मैं मेडिसिन का नाम जितना पॉसिबल है, जितना पॉसिबल हम लोगों को माइंड में आता है एक कफ का ट्रीटमेंट, पर्टिकुलरली एक्यूट कंडीशन में इसमें जो नॉर्मली हमारे सामने आ जाता है, वो मेडिसिन का नाम एक बार मैं आपको बता देता हूँ, ठीक है। तो इससे क्या होगा कि आपका एक पेशेंट जब आपके सामने आएगा तो उसका जो कफ के, अगर कोई पेशेंट है, सो ऑब्वियसली कफ इज नॉट द डिजीज, इट इज अ कंडीशन, इट इज अ रिफ्लेक्स ऑफ द बॉडी। तो फॉरेन बॉडी एंड म्यूकस को वो एक्सपेक्टोरेट करने के लिए जो बॉडी का जो स्पैस्मोडिक रिफ्लेक्स होता है विद इन द ट्रैकिया एंड द लंग्स, तो वो कफ है। नाउ इन जनरल हम लोग जैसे नॉर्मली जो बोलते हैं कि खांसी का दवाई जो है ना, तो इसके लिए हम कौन कौन सा मेडिसिन हमारे माइंड में आ सकता है मिनिमम, ये आप एक बार सुन लो। एक तो है कि ब्रायनिया एल्बा, ठीक है, जनरली यूज्ड इन 30 पोटेंसीज। ये जो हमारा यूज़ है, हमने ये देखा है। मेरे एक टीचर ने मुझे ये बताया था कि 200 पोटेंसी ऑफ ब्रायनिया से बेटर आप 30 पोटेंसी यूज़ करना ड्यूरिंग द कफ, क्योंकि कई बार 200 पोटेंसी में थोड़ा सा मेडिसिनल एक्शन ऐसा कुछ होता है कि कई बार जो है ना, तो एक्सपेक्टोरेशन इतना खुल के होता नहीं। 30 पोटेंसी लेकिन बहुत अच्छा एक्सपेक्टोरेशन में काम देता है, या मतलब एक्सपेक्टेशन कराने के लिए या कफ को क्लियर करने के लिए, या तो मतलब फॉर अ इफेक्टिव प्रेस्क्रिप्शन you have to go for 30 potency. इपिकैक 30 potency is important. हायोसैमस, मैं मेडिसिन का नाम बताता जा रहा हूँ। हायोसैमस, ना हायोसैमस जो है मैंने एक क्लिनिक में देखा था, वेरी इफेक्टिवली उन्होंने हायोसैमस 200 potency यूज़ किया है। ऑल्दो आई हैव यूज 30 potency and 200 potency also. So in these conditions of cough, Hyoscyamus 200 potency is very effective. Kali bichromicum, Kali sulf, Aralia racemosa, Manganum aceticum, Chelidonium, Antimtat, Causticum, Drosera. These are, we can use 30 potencies. Sulfur, no doubt, sulfur is a medicine applicable everywhere. Mentha piperata, Stictapal. तो दीज आर द 30 पोटेंसीज आर मोर इफेक्टिव। पर मैं जो पोटेंसी बता रहा हूँ जरूरी नहीं कि वही आपके लिए इफेक्टिव हो, बिकॉज पोटेंसी ऑलवेज डिपेंड्स ऑन द ससेप्टेबिलिटी ऑफ द पेशेंट। तो इन जनरल एक डिस्कशन हम लोग जो भी कर रहे हैं, तो इसको आप इस तरीके से ले सकते हो। इस वीडियो को कोई कंट्रोवर्शियल जगह में नहीं मतलब उस लेवल में नहीं लेके जाना। आप देखो कि इससे आपका न्यू कमर प्रैक्टिशनर्स के लिए क्या काम हो सकता है, ठीक है ना। तो एलैंथस एंड स्क्विला 30 potency, also in 200 potency. Coccus cacti, Hippus 30-200 potency. Rumex, Croton teak, Spongia 30 potency. Wethia 200 potency. Phytolacca. Now Phytolacca is another good medicine. Agar if there is cough with typical pain in the throat, we can think of though two medicines. One is belladonna and is Phytolacca. It's very commonly prescribed. Other than that, Carbo vegetabilis. Carbo vegetabilis, it is a very good medicine in case of whooping cough with asthmatic condition. Whooping cough के साथ asthmatic condition where the patient is wanting for air. So Carbo vegetabilis is a very good medicine in there. अच्छा, Marksol. Again, some medicine, one of the very good medicine is Mephitis and Pertussin. पुराना खांसी में
हमने बहुत जगह में ये देखा कि ट्यूबाकुलिनम बोविनम is very good medicine, obviously in where you have a get a past history, family history of tuberculosis, and there are many other symptoms there. वीडियो लंबा हो जाएगा इसलिए आप लोग इसको थोड़ा सा किताब से भी देख लेना. एंड वी कैन गो फॉर पार्टूसिन. Pertussin is a very good effective medicine there. Aconitum napellus, tuberculinum, bacillinum, cuprum, met, chamomilla. So these are tuberculinum and bacillinum, basically starting from 200 potencies going for the high potencies, because in the nosors we generally avoid the lower potencies, है ना. तो यहाँ पे कैमोमिला जो है, तो दिस इज अ वेरी गुड मेडिसिन, जैसे कफ ड्यूरिंग टूथ एक एक्सेट्रा. तो बच्चों के लिए जो है दिस इज ऑल्सो वेरी गुड मेडिसिन. 30 पोटेंसी कॉमनली यूज होता है. ओके. इन द बायोकेमिक मेडिसिन कालीसाल्फ, कालीम्यूर, फेरमफॉस, दिस वी हैव डिस्कस्ड. एंड regarding sometimes when we used mother tincture, we can go for Justicia, Osimum sanctum, Cassia supera phytoleuca. There are many others, but these are the things which हम खांसी में कौन कौन सा मेडिसिन का हम सोच सकते हैं, जा सकते हैं. इन नॉर्मली एकदम बिगिनर्स के लिए, एकदम बिगिनिंग में, एकदम इनिशियल लेवल में ये सारे मेडिसिन आप खांसी में कफ के कंडीशन पे यू कैन थिंक इट ऑफ. देयर आर सम indications, okay, which I discussed in this video. Okay, so there I tell you another one thing, that there are many more medicines we have to read throughout the Maitreya Medica. जितना मैंने बताया ये इसलिए क्योंकि आपको कुछ ना कुछ मेडिसिन दिमाग में आना चाहिए. मैंने बहुत सारे एकदम बिगिनर्स या स्टूडेंट्स को देखा है कि ऐसे कंडीशन में अगर बोलने को बोला जाए कि आप खांसी में कौन कौन सा मेडिसिन याद करोगे, 4, 5, 6 से ज़्यादा मेडिसिन उसको एकदम से याद नहीं आ रहा है. तो जितना आप इस तरीके से देखोगे इतना आपका नॉलेज और बढ़ेगा. कम से कम 25-30 मेडिसिन तो इनिशियली एक्यूट डिजीज का एक एक कंडीशन में आपका ब्रेन में तो 25-30 विथ कैरेक्टरिस्टिक एकदम ब्रेन में एकदम रेडी होना चाहिए. ऑलराइट. सो देखो पढ़ते पढ़ते बहुत लंबा वीडियो हो गया. आपको इतना पेशेंस रहेगा कि नहीं रहेगा नहीं मुझे नहीं पता, लेकिन ज़रूर मेरा ये रिक्वेस्ट है कि आप लोग मेट्रिया मेडिका को सिम्टम के अकॉर्डिंगली बहुत अच्छे से पढ़ो, और बारीक बारीक सिम्टम जो है पर्टिकुलरली विद द कॉजिशंस, विद द मोडालिटीज़ एंड विद द कैरेक्टरिस्टिक्स ऑफ द सिम्टम, उसके साथ आप मेडिसिन प्रिस्क्राइब करने की कोशिश करो. ओके, ठीक है. बाय बाय. टुडे विल कंटिन्यू अगेन. थैंक यू.